अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप ठीक होंगे। तो आज मैं एक बहुत ही अच्छी रेसिपी आपसे शेयर करने लगी हूँ। बहुत ही इजी रेसिपी है जो सर्दियों के लिए, स्पेशली बच्चों वालों के लिए तो ये बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव रेसिपी है। तो मैं आपको इसके इंग्रेडिएंट्स भी दिखाती हूँ। अच्छा जी, मैं आपको इसके इंग्रेडिएंट्स दिखाती हूँ। सबसे पहले ये है डोडा, हमारी ज़ुबान में से डोडा कहते हैं, ठीक है। ये आपको पंसारी की दुकान से आराम से मिल जाएगा। फिर है ये स्टार बादियान का फूल है, ठीक है। दालचीनी है, ठीक है। और ये लौंग है, ठीक है। और एक इलायची और सब्ज़ चाय, ठीक है, सब्ज़ पत्ती जिसको कहते हैं। और ये है अदरक, ठीक है, अदरक है। आपने इन सारी चीज़ों को क्या करना है, बॉइलिंग